हेलो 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 हेलो। अगर गाइस आप भी इस तरीके से परेशान हो चुके हैं, आपके फोन में भी कॉल करने के बाद आवाज कम आ रहा है, तो इसको आप अपने घर पे बिना पैसे खर्च किए 1 मिनट में कैसे ठीक कर सकते हैं, चलिए मैं आपको बताता हूँ। अगर गाइज आपके फ़ोन में कॉल करने पे आवाज़ कम सुनाई दे रही है या फिर बिल्कुल भी सुनाई नहीं दे रही है, तो ऐसे में आपको कुछ स्टेप को फॉलो करना है। उससे पहले मैं आपको दिखा दूं कि फ़ोन के अंदर इस तरीके का एक छोटा स्पीकर लगा होता है। कॉलिंग के टाइम पे इसी स्पीकर से हमें आवाज़ सुनाई देती है। कई बार ये ख़राब हो जाता है, तो ऐसी कंडीशन में इसको चेंज करवाना होता है। लेकिन उससे पहले आपको कुछ स्टेप फॉलो कर लेने चाहिए, जिससे आप अपने घर पर भी इसको ठीक कर सकते हैं और पैसे बचा सकते हैं। अगर गाइज आपके फ़ोन में बिल्कुल भी आवाज़ नहीं आ रहा है, तो ऐसे में गाइज सबसे पहले आपको फ़ोन के अंदर ये देखना है कि फ़ोन के अंदर ईयरफोन का सिंबल है या फिर नहीं है। कई बार गाइज क्या होता है कि फ़ोन के अंदर ईयरफोन का सिंबल आ जाता है, ऐसे में फ़ोन के अंदर बिल्कुल भी आवाज़ नहीं आता है। तो सबसे पहले आपको ये चेक करना है कि फ़ोन के अंदर कहीं ईयरफोन तो कनेक्टेड नहीं हो गया है। कई बार ये ऑटोमेटिकली कनेक्टेड हो जाता है। तो ऐसे में गाइज आपको क्या करना है, ईयरफोन का नीचे का जो ये होल बना होता है जिसपे हम ईयरफोन को कनेक्ट करते हैं, कई बार इसके अंदर डस्ट वगैरह आ जाता है। ऐसी कंडीशन में गाइज फ़ोन के अंदर ईयरफोन का सिंबल आने लगता है और ऐसे में गाइज फ़ोन के अंदर बिल्कुल भी आवाज़ नहीं आता है। तो सबसे पहले गाइज आपको देख लेना है कि अगर ईयरफोन का सिंबल आ रहा है, तो ऐसे में गाइज आपको ईयरफोन का जो ये होल बना होता है, इसको गाइज आपको अच्छे से क्लीन करना है। जैसा कि मैं आपको यहाँ पे दिखा रहा हूँ, मैं आपको यहाँ पे दिखाने का प्रयास कर रहा हूँ। अगर गाइज आपके फ़ोन में अगर ईयरफोन का सिंबल आ रहा है, आपने ईयरफोन नहीं लगा के रखा है, कोई भी आवाज़ नहीं निकल रही है, तो ऐसे में आपको इसको अच्छे से क्लीन करना है। क्लीन करने के बाद गाइज ये ईयरफोन है, इसको आपको इस तरीके से कनेक्ट करना है और इसको यहाँ पे गोल गोल इस तरीके से घुमाना है। कई बार गाइज इसके अंदर डस्ट आ जाता है, जिसकी वजह से गाइज ऑटोमेटिकली फोन के अंदर जो ईयरफोन होता है वो कनेक्टेड हो जाता है। इस तरीके से आप करेंगे तो कहीं ना कहीं आपके फोन में अगर डस्ट की वजह से ईयरफोन का सिंबल आ रहा है, तो वो गाइज आपका यहाँ पे रिमूव हो जाएगा और फोन के अंदर आवाज़ आना स्टार्ट हो जाएगी। उसके बाद गाइज आपको फोन के अंदर वॉल्यूम देखना है। कई बार गाइज मैंने देखा है कि फोन का जो वॉल्यूम होता है वो बिल्कुल कम हो जाता है और ऐसे में गाइज फोन की जो आवाज़ है वो सुनाई नहीं देती, कम सुनाई देती है। तो उसके बाद गाइज आपको यहाँ पे फोन का जो वॉल्यूम है उसको चेक कर लेना है। अगर गाइज ईयरफोन का सिंबल भी नहीं है, आपने यहाँ पे वॉल्यूम भी चेक कर लिया है, दोनों ओके कंडीशन में है, तो उसके बाद गाइज मैं आपको यहाँ पे दिखा दूं कि यहाँ पे आपको कुछ होल दिखाई दे रहे हैं कैमरे के जस्ट ऊपर। यहाँ से गाइज हमें स्पीकर की आवाज़ सुनाई देती है। और कई बार क्या होता है कि जब हम लंबे समय तक फोन को यूज करते हैं, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं फोन के ये जो होल बने होते हैं जहाँ से हमें साउंड सुनाई देता है, इसके अंदर गाइज काफी सारा डस्ट जमा हो जाता है। इस डस्ट को गाइज इस तरीके से आपको क्लीन करना है, जैसा कि मैं आपको यहाँ पे दिखा रहा हूं। जैसा कि गाइज आप यहाँ पे देख रहे हैं, बिल्कुल अच्छी तरीके से गाइज आपको इस डस्ट को यहाँ पे हटा देना है। कई बार गाइज हम इस तरीके से डस्ट को क्लीन करते हैं, लेकिन वो क्लीन होता नहीं है। चलिए मैं आपको यहाँ पे अच्छे से दिखाता हूँ। देखिए गाइज, आप यहाँ पे देख सकते हैं, इस तरीके से बिल्कुल प्रॉपर तरीके से गाइज इसको आपको यहाँ पे क्लीन करना है, क्योंकि इसके अंदर जब डस्ट आता है तो लंबे समय तक गाइज यहाँ पे जो डस्ट होता है वो आके इकट्ठा होता रहता है और वो गाइज काफी टाइट यहाँ पे इकट्ठा हो जाता है और पूरा ब्लॉक हो जाता है यहाँ पे जो होल बने होते हैं। तो गाइज इसका जो डस्ट है वो अगर ऐसे यहाँ पे क्लीन नहीं हो रहा है, तो आपको कुछ नुकीली चीज लेनी है, जैसे कि आप सुई ले सकते हैं, या फिर मैं आपको यहाँ पे दिखाने का प्रयास कर रहा हूँ। ये देखिए, मैं आपको यहाँ पे डस्ट है उसको निकाल के दिखा दे रहा हूँ। यहाँ पे गाइज छोटे छोटे होल बने होते हैं और उन होल के अंदर डस्ट आ जाता है। तो ऐसे में आप एक बारीक छोटी सुई ले सकते हैं या फिर कुछ नुकीली चीज ले सकते हैं, जिससे गाइज आप इस तरीके से, जैसा कि मैं आपको यहाँ पे दिखा रहा हूँ, एकदम गाइज बिल्कुल प्रॉपर तरीके से इसकी जो डस्ट है उसको आपको यहाँ पे क्लीन करना है, जैसा कि आप यहाँ पे वीडियो में देख रहे हैं। गाइज आपको इस बात का ध्यान रखना है कि जब भी आप डस्ट हटाएं, कोई नुकीली चीज से आप गाइज इसको क्लीन कर रहे हैं, तो आपको ज्यादा प्रेस नहीं करना है अंदर तक। गाइज कोई भी जो नुकीली चीज है उसको घुसेड़ना नहीं है, और आपको जो कैमरा है उसका भी ध्यान रखना है, और फोन की जो स्क्रीन है उसका भी ध्यान रखना है, उसको आपको डैमेज नहीं करना है। बिल्कुल गाइज जो होल बने हुए हैं उनके अंदर से सिर्फ डस्ट को निकालना है हल्के हाथ से, बिल्कुल प्रॉपर तरीके से। जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं, मैं बिल्कुल हल्के हाथ से गाइज काफी सारा डस्ट है वो इससे निकाल रहा हूँ। जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं, पूरे जो यहाँ पे होल बने हुए हैं और ब्लॉक हो चुके हैं। इसके अंदर गाइज जो साउंड है वो बिल्कुल भी सुनाई नहीं दे रहा है। मार्केट के अंदर तो बिल्कुल सुनाई देता ही नहीं है। स्पीकर पे करके गाइज हमें इससे गाइज जो कॉल होता है वो करना पड़ता है। तो ऐसे में गाइज आपके फोन में इस तरीके की प्रॉब्लम आ रही है और आपने लंबे समय से आप अगर परेशान हो चुके हैं, तो गाइज आपको इस तरीके से जो डस्ट जमी हुई है इसको गाइज आपको यहाँ पे क्लीन करना है। चलिए मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ। देखिए काफी सारा जो डस्ट है वो यहाँ से निकला है और आपको
गाइज बिल्कुल प्रॉपर तरीके से इसको अच्छे से क्लीन करना है। 1 से 2 बार इसको अगर आप क्लीन करेंगे तो यहाँ पे जमा जो डस्ट हो रहा है वो गाइज क्लीन हो जाएगा और आपके फ़ोन के अंदर गाइज प्रॉपर तरीके से एकदम जैसा आप फ़ोन न्यू लेके आए थे उस टाइम पे आपकी कॉलिंग की आवाज़ आती थी वैसी की वैसी ही आवाज़ आपको सुनाई देना लगेगा। जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं, अभी हमने डस्ट यहाँ पे निकाल दिया, एक साइड का डस्ट यहाँ पे जमा है और एक साइड का हमने यहाँ पे निकाल दिया है, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं। दोनों के अंदर अंतर आप यहाँ पे देख सकते हैं, जैसा कि गाइज आप यहाँ पे बिल्कुल प्रॉपर तरीके से देख सकते हैं कि किस तरीके से आपको डस्ट को क्लीन करना है। अगर गाइज इस डस्ट को आप प्रॉपर तरीके से क्लीन करते हैं तो 110% गारंटी के साथ बोल सकता हूँ आपके फ़ोन की जो आवाज़ है वो प्रॉपर तरीके से आने लगेगी। अगर गाइज़ आपने इस डस्ट को अच्छे से क्लीन कर दिया है और उसके बाद भी गाइज़ आपके फ़ोन में आवाज़ नहीं आ रहा है तो ऐसे में गाइज़ हो सकता है कि फ़ोन के अंदर लगा जो स्पीकर है वो ख़राब हो गया हो या फिर मदरबोर्ड में कोई प्रॉब्लम हो सकती है। ऐसी कंडीशन में गाइज़ आपको मोबाइल रिपेयरिंग की शॉप पर जाना पड़ेगा और वहाँ पर आपको अपना जो फ़ोन है उसको चेक करवाना पड़ेगा। अगर आप घर पर ठीक करना चाहते हैं तो इसके लिए मैंने जो स्टेप बताए उनको आपको फॉलो करना है। अगर गाइज़ इससे नहीं होता है तो फिर गाइज़ आपको मोबाइल रिपेयरिंग शॉप पे जाके अपना जो फ़ोन है उसको एक अच्छे टेक्नीशियन को चेक करवाना चाहिए। इसके बाद गाइज आपको यहाँ पे ज़्यादा फ़ोन के अंदर छेड़छाड़ नहीं करनी है, उससे काम बिगड़ सकता है।